हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सपना और अर्बन इंडियन मॉम्स में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं बात करूंगी छोटे बच्चों में होने वाले सर्दी जुकाम और कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम के बारे में। उसकी कौन कौन सी ऐसी होम रेमेडीज हैं जिससे हम घर पे ही बच्चों का सर्दी जुकाम अच्छी तरह से ठीक कर पाए और बच्चों को इस परेशानी से जल्दी से छुटकारा मिला पाए। एज अ पेरेंट्स हमारी ये हमेशा कोशिश रहती है कि हम चाहे तो हमारे बेबी को कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम कभी होने ही ना दें, लेकिन जैसे ही सीजन चेंज होती है, विंटर का सीजन आता है, समर का सीजन आता है, रेनी सीजन आता है, वेदर चेंज होने की जो सबसे पहली इफेक्ट किसी के ऊपर होती है वो होती है बच्चों पे। वेदर चेंज होते ही बच्चे में सर्दी जुकाम और कफ की प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन दिखने को लग जाती है। और वैसे तो बच्चों में कफ और कोल्ड की प्रॉब्लम होना बहुत ही नॉर्मल है, लेकिन इस प्रॉब्लम की वजह से बच्चों को जो परेशानी झेलनी पड़ती है, अगर 1 साल से छोटा बच्चा है तो उसकी नाक बार बार बंद हो जाती है, बच्चा ठीक से फीड नहीं कर पाता, बच्चा ठीक से खाना नहीं खा पाता, रात को सो नहीं पाता, सोते समय बच्चे की चेस्ट में से घर घर की आवाज आती रहती है। तो ये जो सारी प्रॉब्लम बच्चा फेस करता है उसकी वजह से वो काफी इरिटेट और सफोकेट फील करता है, और इसी वजह से हम पेरेंट्स काफी परेशान हो जाते हैं और हम हमेशा ऐसा सोचते हैं कि हम ऐसा क्या करें ताकि हमारे बच्चों की ये जो प्रॉब्लम है इसे हम जल्दी से जल्दी ठीक कर पाए। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे ही होम रेमेडीज शेयर करूंगी जो मैंने खुद अपने बेबी के ऊपर भी आजमाई है, और ये जो होम रेमेडीज है वो 100% नेचुरल है और 100% कारगर है। तो मैं आशा करती हूँ कि ये सारी होम रेमेडीज आपको भी अपने बेबी का कफ और कोल्ड रिलीव करने में हेल्पफुल रहे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को जरूर हिट कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले ऐसे ही सभी हेल्पफुल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सबसे पहले हम बात करते हैं उन बच्चों के बारे में जिनकी उम्र 6 मंथ से कम है। हम ये सभी जानते हैं कि 6 मंथ से कम उम्र के बच्चों को हमें सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग कराना है या तो फिर उन्हें फॉर्मूला मिल्क देना है। तो जब उनको कफ एंड कोल्ड हो जाएगा तब हम उन्हें कुछ खिला या पिला नहीं सकते उनकी कफ एंड कोल्ड को ठीक करने के लिए। उनकी कफ एंड कोल्ड को ठीक करने के लिए हमें जो भी ट्रीटमेंट करनी होगी, जो भी होम रेमेडी करनी होगी, वो हमें बाहर की साइड से, ऊपर की साइड से ही करनी पड़ेगी। तो उसमें एक बहुत ही कारगर, बहुत ही फेमस और नुस्खा है, वो है बच्चे को मस्टर्ड ऑयल से मसाज देना। मस्टर्ड ऑयल की प्रकृति काफी गर्म होती है, वो बच्चे की बॉडी को काफी गर्माहट देती है। तो आपको क्या करना है कि एक छोटी कटोरी में मस्टर्ड ऑयल लेना है और उसे गर्म करना है। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए उसमें आप 4-5 लहसुन की कलियां डाल दें और उसे ब्राउन होने दें। ब्राउन जैसे ही लहसुन की कलियां हो जाए आप उसमें 1 चम्मच अजवाइन डाल दें, और अजवाइन जैसे ही सब फूट जाए और ब्राउन होने लगे आप गैस को ऑफ कर दें और उस तेल को ठंडा कर लें। तेल ठंडा होने के बाद आप उसे छन्नी से छानकर एक छोटी बोतल में भर दें। और जब भी आपके बेबी को कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम हो जाती है, बच्चे का नाक बंद हो जाता है, छाती में से घर घर की आवाज आती है, कफ जमा हो जाता है, तब आपको उस ऑयल को यूज करना है। कैसे यूज करना है? तो उस ऑयल को आपको हल्का सा गुनगुना गर्म करना है और फिर उससे बेबी के चेस्ट पे, बैक पे, हथेलियों पे, पैरों के तलियों पे उससे बेबी को मसाज देना है। हल्के हाथों से आपको बेबी को मसाज देना है और उसके बाद आपको बेबी को पूरा कवर करके ब्लैंकेट ओढ़ा के सुला देना है। आधे पौने घंटे तक आपको उस रूम में एसी या फैन को नहीं चालू करना है, और जैसे ही आप उससे बेबी को मसाज देगी बच्चे की बॉडी में एक गर्माहट हो आएगी और उससे बेबी की चेस्ट में जो कफ जमा हुआ होगा वो धीरे धीरे मेल्ट हो जाएगा और पट्टी के थ्रू वो बाहर निकल जाएगा। बच्चे की बंद नाक भी खुल जाएगी और बच्चे की छाती में से जो गरगर की आवाज आती है वो भी धीरे धीरे बंद हो जाएगी। दूसरी एक बहुत ही इफेक्टिव होम रेमेडी है जिसे मैं काफी बार अपनी बेबी पे भी अप्लाई कर चुकी हूँ, वो है बच्चे को अजवाइन का धुआं लगाना और अजवाइन की पोटली से उसकी चेस्ट पे सेक करना। उसमें आपको क्या करना है कि एक तवे को गर्म करके उसमें आपको 4-5 चम्मच अजवाइन डाल देना है और उसे रोस्ट करना है। ये ध्यान रखें कि जब आप अजवाइन रोस्ट कर रहे होते हैं तभी आप अपने पार्टनर को अपने बेबी के साथ वहां पे खड़ा रखें, और जो भी अजवाइन सेकते हुए जो भी धुआं निकलता है उस धुएं को आप बेबी की साइड उसे डायरेक्ट कर दें। उससे क्या होगा कि बेबी की नाक से वो जो धुआं होगा अजवाइन का वो बेबी के अंदर जाएगा और उससे तुरंत ही बच्चे की नाक जो होगी वो खुल जाएगी और बच्चा ठीक से सांस ले पाएगा। ऐसा करते करते आपको पूरा जो वो अजवाइन है उसे रोस्ट कर लेना है हल्का ब्राउन होने तक। उसके बाद आप गैस को ऑफ कर दे और जैसे ही वो अजवाइन ठंडी हो जाए उसे आप एक कपड़े में पोटली बनाकर रख दे, और जब भी आपका बच्चा सो जाता है तब आप उस पोटली को हल्का हल्का गर्म करके
बच्चे की छाती पर उससे सिकाई कीजिए। उससे भी बेबी की जो कफ होती है उसमें बच्चे को काफी राहत मिलती है। बच्चे की जो कफ होती है वो मेल्ट हो जाती है और निकल जाती है। आप हो सके तो वो जो अजवाइन की पोटली है वो पूरी रात बच्चे की ऐसी चेस्ट पर रख के उसे सुला सकते हैं। धीरे धीरे अजवाइन की स्मेल भी बच्चे की नाक में जाती रहेगी और बच्चे की नाक भी खुली रहेगी, बच्चा ठीक से सांस भी ले पाएगा। ये होम रेमेडी आप 1-2 दिन कंटिन्यू ट्राई करें और मैं आपको गारंटी देती हूँ कि तीसरे दिन आपका बेबी का कफ एंड कोल्ड जरूर ठीक हो जाएगा। छोटे बच्चों में कफ एंड कोल्ड को ठीक करने के लिए एक और होम रेमेडी है, जिसमें आपको एक बाउल में पानी गर्म करना है और उसमें 4-5 तेज पत्ते डाल देने हैं और उसके साथ उस पानी को बहुत सारा बॉईल कर देना है। उसके बाद गैस ऑफ करके उस पानी को ठंडा होने देना है। जब वो पानी हल्का गुनगुना गर्म रह जाए तब उसमें आप एक कॉटन का कपड़ा भिगोकर उससे आप बेबी की चेस्ट पे, बैक साइड पे और बेबी की पैरों के तलिए में और बेबी की हथेलियों पे आप उससे सिकाई कीजिए। उससे भी बेबी की कफ कोल्ड में काफी राहत मिलती है। बेबी की कफ कोल्ड जल्दी ठीक हो जाती है। फोर्थ होम रेमेडी है जो हमारी दादी और नानी के समय से हम सुनते आए हैं और वो भी जो काफी इफेक्टिव है, वो है बच्चे की गले में लहसुन की माला डालना। उसमें आपको क्या करना है कि एक धागे में आपको 6-7 लहसुन की कलियां पिरो देनी है और उसको आपको माला बनाकर बच्चे की गले में पहना देनी है। मेक श्योर कि वो जो माला है वो इतनी लंबी हो कि ये बेबी की जो चेस्ट है वहां उसका टच रहे। लहसुन की जो प्रॉपर्टीज होती है वो भी काफी गर्म होती है और उसकी गर्माहट से लहसुन की जो स्मेल होती है वो भी कफ एंड कोल्ड को ठीक करने में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होती है। उससे भी बेबी का कफ एंड कोल्ड बहुत ही जल्दी रिलीफ हो जाएगा। तो ये थी कुछ ऐसे 100% इफेक्टिव एंड वेल नोन होम रेमेडीज जिसको आप 6 महीने से कम उम्र के बच्चों पे अप्लाई करके उनका कफ एंड कोल्ड इजीली ठीक कर सकते हैं। ये सारी होम रेमेडीज आप 1 से 1.5 साल के बच्चों पर भी अप्लाई करके उनका कफ एंड कोल्ड भी रिमूव कर सकती है। ये उन पर भी उतनी ही इफेक्टिव है जितनी 6 महीने से छोटे बच्चों पर इफेक्ट करती है। बच्चों में कफ एंड कोल्ड को ठीक करने के लिए और भी कई होम रेमेडीज है जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि आपकी लाइक से हमारे वीडियोस आगे बढ़ते हैं। आपकी एक लाइक हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने फ्रेंड्स और अपनी कम्युनिटी पे जरूर शेयर कीजिए, ताकि और भी हमारे जैसे पेरेंट्स होंगे उनको अपनी परेशानी का हल इस वीडियो से मिल जाएगा। हमारे ऐसे ही वीडियो को और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। और पेरेंटिंग से रिलेटेड, बच्चों से रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी कंफ्यूजन है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताएं, हम आपको जरूर रिप्लाई करेंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको हैप्पी पेरेंटिंग।